हेलो दोस्तों, आज हम आपको सिखाते हैं तूफ़ान पंखे के मोटर का रूटर बदलना। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये हमारे तूफ़ान पंखे का मोटर है और इसका ये जो है आवाज़ कर रहा है बहुत चलते हुए, कटपट कटपट। ये इसकी जो है रूटर कट गया है। इसके रूटर को आज हम आपको चेंज करके दिखाते हैं किस तरीके से चेंज होगा। लो पकड़िए जरा। लो बच्चा, मोबाइल पकड़ो। चालू। देखिए, आप देख रहे हैं ये पीछे इस तरीके से ढक्कन होता है। यहाँ के हमने पेच खोल लिए हैं और ये ढक्कन हमने हटा दिया है। ये ढक्कन हटाने के बाद ये तार आप देख रहे हैं, इन तारों को हम खोल देते हैं। आवाज़ आ रही है। ये तार असल में यहाँ पर चिमटे हुए होते हैं। ये देखिए हमने हटा दिया है। इसका आपको ध्यान रखना है, ये आपने कहाँ से हटाया है, ठीक है नहीं। फिर इसके बाद में कैपेसिटर में 2 तार लगे हुए हैं। तो ये जो हमारा ब्लैक कलर में है ये इसमें लगा हुआ है, और नीला और ये हमने ये भी इसके खोल लेते हैं। तो हमारे जो मैन हैं वो ये दोनों हैं, हम इन्हें ऐसे इस तरीके से चिमटा देते हैं। अब देखिए, ये 1 2 और 3 पेच हैं इसके अंदर, ये खोलना है। ये थोड़े टाइट खुलते हैं, लेकिन आप प्लास ले लें ज़बरदस्त वाला, उसके सामने बिल्कुल ही धीमे खुलने लगेंगे। देखिए, थोड़ी मेहनत जान लगानी पड़ेगी थोड़ी सी, लेकिन कोई बात नहीं है। ये इसका कैपेसिटर है। इसके अंदर आप कैपेसिटर देखें 3.25 का लगा हुआ है, क्योंकि ये हाई स्पीड का हमारा तूफ़ान पंखा है। तो ये देखिए, हम इसे भी खोल देते हैं। ओहो, बड़ी जान लगानी पड़ रही है भाई। ये तो ज़बरदस्त पंखा है, ये कंपनी का पंखा है। और ये जो इसके अंदर स्क्रू जो खुल रहे हैं, इनका आपको बहुत ख्याल करना है, संभाल के रखना है, क्योंकि अगर ये खो गए तो दुश्वारी हो जाएगी, आप जानते हैं। अब करना ये है आपको, अगर आप नए हैं तो बेहतर तरीका ये होता है इसकी सेटिंग में लाने का। आपने मार्कर से निशान लगा लेना है, ये इस तरीके से देख पा रहे हैं आप। ये जो है 2 जगह हम निशान लगाएंगे, ठीक है, पेचों पे ये ऐसे ही, ठीक है नहीं। उससे फ़ायदा ये होगा हमारा, जब हम इसकी फिटिंग करेंगे तो आसानी से हम क्या करेंगे, हमारा ये मिल जाएगा। सेटिंग बिल्कुल ज़बरदस्त आएगी, जैसे कंपनी की तरफ से होगी है। वरना हम अपनी तरफ से करेंगे तो आपको पता ही है, कुछ गड़बड़ कर देंगे हम। देखिए, हम इसे प्यार से खोलते हैं। ये देखिए, ये खुल चुका है, ये आप देख रहे होंगे। और किसी मिस्त्री ने जुगाड़ किया था यहाँ पर, ये लगा दिया था। अब रूटर में वो है, इसमें वो है। चलिए, और ये भी हमें निकालना है। तो ये पेच देख रहे होंगे आप, और चाहें तो ये आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, ऐसी ठोक के। लेकिन हम इसके पेच खोल के ही निकालेंगे। ये हम इसके पेच खोल रहे हैं। 3 पेच लगे हुए हैं इसमें, जिस तरीके से आप देख रहे हैं 3 पेच हैं। वीडियो थोड़ी क्लियर नहीं आ रही होगी, क्योंकि ये अंधेरे में थोड़ी सी बन रही है ज़रा वीडियो। हम अपनी शॉप पर ही बैठकर सारी वीडियो बनाते हैं। ये प्लेट देख रहे हैं आप, तेरा साथ नहीं छोड़ेंगे, ऐसी हो रही है ये तो। ये देखिए, चिपका रखी है गम्मा खनमारों ने, कंपनी वालों ने। इसे भी चिपका दिया। अब हम ये लेंगे और लेने के बाद मोहब्बत से ऐसे मारेंगे। देख रहे हैं आप, ये हमने कर दिया है इसका ये पांचा। अच्छा जी, तो इसमें दिक्कत क्या थी? इसमें दिक्कत थी कि हमारा आवाज़ कर रहा था बहुत, खटर पटर खटर पटर खटर पटर ऐसा कर रहा था। तो इसके अंदर जो कमी है वो रूटर सही है हमारा,
जो इसका ये आगे का बेस है इसमें दिक्कत है। तो हमें क्या करना होगा, देश के जवान बच्चे एक ब्लेड लेकर आ जाओ, नाई वाला ब्लेड रखा क्या। चलो जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा रूटर तो सही है, क्योंकि इसमें बेरिंग पे ये तो ढीला नहीं है, लेकिन इसकी जो है ये चीज़ ढीली है, देखिए बेरिंग। तो इसका हम देसी जुगाड़ आपको बताएंगे किस तरीके से सही करना है। तो इसका एक तो जुगाड़ ये होता है कि यहाँ पर टैप लगा दिया जाए, लेकिन टैप वो कामयाब नहीं बेटा, हमने लगाया। हम इसका जुगाड़ देखते हैं। आप देख पा रहे होंगे हमने क्या जुगाड़ करा है। ये जुगाड़ ऐसा करा है कि ये हिलेगी भी नहीं है। देखिए पूरा ब्लेड आ गया है, ये ब्लेड आ गया है पूरा, इतनी जगह इसमें खाली थी। साइड में एक और ब्लेड लगा कर देखें ये टेलर में। वैसे कहीं जाएगा ना ये लगा के देखने को। एक और लगा के देखते हैं, अगर हो जाएगा कामयाब। तो कस्टमर की बददुआ लेना अपने काम को ख़राब करना है। ब्लेड ख़राब कर लो लेकिन कस्टमर की बददुआ मत लो। दो की सेटिंग मुश्किल है, यही तो तजुर्बा दिखाना है ना बच्चों को। ये आप जिस तरीके से देख रहे हैं हम कर रहे हैं, इसी तरीके से आपको करना है, वरना आप जानते हैं कि शाने हथौड़ी ये हमारी आ गई है। अब ये बहुत बेस्ट फिटिंग आ गई है इसकी, आप देख रहे हैं ये हिले से भी नहीं हिलेगा। देख रहे हैं आप, बहुत बेस्ट फिटिंग आ गई है इसकी। और हमने जो निशान लगाए थे, निशान पर निशान मिलाने, ये देखिए निशान पर निशान आ गया ब्लैक, आपको अगर दिख रहा होगा तो। और ये भी हमारा निशान पर निशान आ गया है, यानी कि सेटिंग बिल्कुल वही बैठी है जो कंपनी वालों की थी। ये कपड़े भी गंदे हो चुके हैं हमारे, वाइट कलर के गंदे थे। ये कहाँ है मिक्सर मशीन का बम्बोला। हमें एक औजार निकालते हैं ज़बरदस्त वाला, जिस पे इसकी फिटिंग होगी। देखिए हमने इस पर रख दिया है, आप देख पा रहे होंगे। इस पर रखने के बाद में ये हमने यहाँ से इस तरीके से निकाला है, और आप देख पा रहे होंगे आपको वही काला काला कलर मिलाना है जो हमने मार्कर से मारा था, और बहुत प्यार से मारना है, क्योंकि ये कसकुट होता है। और अगर ये टूट गया तो ये समझ लीजिए आपको अपनी पास से जेब से ख़रीद के लाना पड़ेगा पैसे डालकर। एक तो कस्टमर वैसे ही पैसे नहीं देता है। तो आपने देखा होगा
ये हमने कर दिया है। ये जुगाड़ आपको कोई नहीं बताता है। तो आइए अब हम इसके पेच लगा देते हैं। ये हम नीचे से डालेंगे और इस तरीके से, आपको याद होगा इसी तरीके से लगे हुए थे। और ये भी इसी तरीके से लगा हुआ था। और एक और होगा हमारा सिलाई, ये भी हम लगा देते हैं। 2 प्लग 2 10 वाले 5 वाले। ये देखिए अब ये हमने तीनों सलाटें लगा दी हैं। ये हमारी दुकानें टी पै की आवाज़ आ रही होंगी आपको। ये देखिए तीनों पेच हमने इस तरीके से कस दिए हैं। जिस तरीके से कसे हुए थे अच्छी तरीके से कसने हैं आपको। अब यहीं से बच्चे को अब ये आती है कैपेसिटर लगाने की बारी। तो कैपेसिटर अरे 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 कैपेसिटर ये हो गया। ये हमने देखा था, आपने तार जोड़ दिए थे, देखिए इस तरीके से। ये हम ऐसे लगाएंगे। और ये हम इस तरीके से लगाएंगे। इसे भी थोड़ा टाइट कर देंगे ताकि ये ढीला होके कवर पे ना लग जाए, ये इधर उधर ना चला जाए। थोड़ा सा टाइट, ठीक है। अब हम इसे चला कर देखते हैं प्यारे भाइयों। लाइए हम अपनी सीरीज देखते हैं और इसमें देखते हैं अभी आवाज़ आ रही है क्या। पहले तो ये बहुत ही आवाज़ कर रहा था, गटर पटर ऐसे बोल रहा था। और हम देखते हैं इसमें आवाज़ आ रही है क्या। ये देखिए हमने सीरीज है, ये हमारी सीरीज। बल्ब आपको जलता हुआ दिखाई दे रहा होगा। बल्ब दिखाओ इन्हें प्यारे को उगते हो। देखिए जल रहा है। पहले हम सीरीज से लेते हैं। एक लाल पे लगाया और एक काले पे लगाया। ये देखिए लगाने के बाद में डायरेक्ट पे हम लगाते हैं। बिल्कुल सही जल रही है हमारी सीरीज और ये तेज़ जलती। तो ये देखिए कितना सुन चल रहा है। बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही होगी, कितनी तेज़ी के साथ घूम रहा है, आपको दिख रही होगी। और बिल्कुल सुन चल रहा है, बिल्कुल सुन। देखिए पीछे से बैरिंग भी घूम रहा है, दिख रहा होगा। ये हमारे तार लगे हुए हैं इस तरीके से और ये डायरेक्ट में लगे हुए हैं। डायरेक्ट में बटन भी खुला हुआ है, देखिए आप। और ये देखिए बिल्कुल सुन आवाज़ आ रही है। हल्की सी अगर आपको आ रही होगी आवाज़, बहुत ही सुन। पहले हो रही थी कटर पटर खटर। इसमें 2 ब्लेड हमने लगा दिए हैं, आपने देखा था। 2 ब्लेड लगा चुके हैं इसके अंदर। 2 ब्लेड हाई स्पीड में है और बढ़िया, बिल्कुल बेहतरीन। अभी और हम आपको पैक करके दिखाते हैं। लीजिए पकड़िए इसे, पैक करके दिखाते हैं आपको। ये हमने बंद कर दिया है सिस्टम होने को। तो उसके बाद में हम इसे इस पर रखेंगे। हमारे यहाँ पर मिक्सर मशीन का भी काम होता है और अगर आपको कराना हो हमारे यहाँ पर मिक्सर मशीन का काम तो आप करा सकते हैं। ये काला वाला तार, ये कनेक्शन आप याद रखें। जिस तरीके से आपने खोले थे इसी तरीके से आप इसकी कनेक्शन करें, क्योंकि कनेक्शन अगर आप उल्टे सीधे कर देंगे तो आप जानते हैं सीधे के बजाय उल्टा चलेगा ये, और कनेक्शन आप भूल गए तो फिर दिक्कत होगी। ये हमारा एक यहाँ लगा हुआ था,